यही ना इसमें? नहीं अभी नहीं। ये हाँ इधर है। हाँ ये छोड़ो। मजा आया? ढीला दोनों पीछे करो, नीचे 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 बैठ दे। अलाइनमेंट हिली हुई है पूरी स्पाइन की, पूरी बॉडी की इनफैक्ट है ना। पूरी में दर्द रहता है। ऊपर नीचे एक टांग छोटी बड़ी हो रखी है। ढीला छोड़ो, बस छोड़ दो। बस ठीक है, करवट लो, मेरी तरफ मुँह करो, साइड टर्न करो मेरी तरफ। वो आ गया, ढीला छोड़ो, नीचे का पैसे सीधा करो, छोड़ दो। ना ठीक है, तो घुमाओ पूरी बॉडी, इधर घुमाओ, गर्दन भी। रिलैक्स, छोड़ो, ढीला छोड़ो शरीर, उधर देखो, घुमाओ। एक बार करो फिर थोड़ा नीचे आओ, बस ठीक है। पैर सीधा करो, नीचे वाला, नीचे वाला, ठीक हो, कंफर्टेबल। बस चले जाओ, वापस जाओ, देखो मजा आया? एक बार और अलग करवा, बस डन। उल्टा देखो, फिर से चेक कर लेता हूँ मैं, वैसे भी ठीक हो चुका है। शाबाश, हो गया बैलेंस, पूरी बॉडी बैलेंस हो गई है आपकी, ठीक है। हल्का हो गया ना? ये तो बिल्कुल ही ठीक हो गया। डन, छुट्टी हो गया। हो गया, छुट्टी। 7 साल से परेशान थे इसी चीज के लिए, 7 मिनट भी नहीं लगी। है ना? कैसा लगा? बिल्कुल हल्का हो गया ना बॉडी, मजा आ गया। एक बार ये ले लो, ठीक है। घुटने उठने सब सही हो जाएगा। सब इसी से ही, वही तो क्या है, घुटने घुटने का होता है ना। कमर से ही था, कमर में टेढ़ापन है, पूरी स्पाइन यहाँ से सर्वाइकल स्पाइन टेढ़ी थी, जो टेढ़ा था। ना ये तो कहीं जाता ही नहीं था। हाँ, कभी ये सारा ऑक्सीपुट हिला हुआ था ये पूरा। सर से पैर तक सारा ही खराब था। हाँ, ये इसीलिए इतना प्रॉब्लम था, गर्दन पूरी खराब थी, ये पूरा खराब था। आप सिर्फ ये बता रहे हो, पूरी बॉडी का था, ठीक है। और जब हमने ये स्पाइन ठीक की है, नीचे तक का पूरा बॉडी ठीक हो गई। मसल वगैरह तो अपना बजट अच्छा हो गया है, आप उठ के वॉक करो, चेक करो। ठीक हो गया है, चलो बाहर चेक करके आओ फिर। सही फास्ट वॉक कर रही है, तो बढ़िया। कैसा लग रहा है अभी? काफी ठीक है। काफी ठीक है, बिल्कुल हल्का हो गया ना बॉडी। जैसा ये हाथ ऐसे करने में पेन था ना मेरा, वो भी नहीं है। करके देखो ना, और थोड़ा सा अब नहीं आ रहा ना, हो गया। उठाओ हाथ ऊपर, पूरा फ्री, ये भी पीछे जाओ, तो जब इधर है इतना पीछे जाके सबको आगे पूरे झुक जाओ। हाँ, देखो क्या दिक्कत है, तो मना कर रहे थे झुकना नहीं, इसलिए मना आगे कर रहे झुकना स्पाइन के लिए बहुत अच्छा होता है। थे। वैसे पेन है इसलिए झुकना ही बंद कर दो, क्योंकि आपकी डिजनरेशन स्टार्ट होगी, आप झुकने बंद कर दो। ना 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 ना, डिजनरेशन स्टार्ट क्यों नहीं, क्योंकि वो बॉडी अटक गई, ठीक है। जब तक आप उसको मूव नहीं करोगे, तब तक मूव करने से न्यूट्रिशन मिलता है स्पाइन को, इसलिए आगे पीछे झुकना अच्छा होता है।
तो आगे झुकने में कोई दिक्कत नहीं है। बहुत अच्छा है, झुको फिर से झुको। हाँ ये देखो अच्छा लग रहा है, झुको फिर से, ठीक है। आगे झुकना बहुत अच्छा होता है स्पाइन के लिए, गलत सलाह दी जाती है वो जो लोग कहते हैं ना कि आगे नहीं झुकना है, झुकना है, ठीक है, कोई टेंशन नहीं है, समझ में आई बात। हाँ और ये जो भी पेन है फिलहाल ये तो मसला है, 2 मिनट और लगेंगे, छुट्टी। तो ये जो है इधर है हाँ यही ना, ये मसला है लास्ट में जो पीछे जाने गया है ना, तो 2 मिनट का वो अंदर है, वो करवा लो, छुट्टी। लेकिन हम पूरी पूरे काफी पूरी पूरी 80-90% तो लग रहा होगा, है ना। और ये भी नहीं है जैसे दवाने से पेन रहता हाँ अब नहीं आ रहा, छुट्टी और कैसी है जिंदगी। पेन फ्री जिंदगी हो गई बस।